हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम देखने वाले हैं जेरेक्स कोल्ड, जो कि लुपिन फार्मा इसे मैन्युफैक्चर करता है। तो इस टैबलेट को हम किस समस्या में यूज़ कर सकते हैं? तो ज़्यादातर आप इसका इस्तेमाल सर्दी, सर दर्द, ज़ुकाम या हाथ पैर दर्द, इन समस्याओं में इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बात करें इसे कंटेंट की, तो इसमें होता है पैरासीटामोल 325 mg में, और सिट्रिजिन जो होता है इसमें 5 mg के अंदर होता है, और फिनाइलफिरेलिन होता है इसमें 10 mg में, जो कि बहुत ही अच्छे कॉम्बिनेशन से बनी हुई होती है। इसको आप एक बार यूज़ करके देखें और इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। और वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।